हाँ तो गाइज, अगर आप भी कॉमेडी वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हैं तो आपको नहीं मिलता है नो। यहाँ पे देखिए साउंड इफेक्ट कितना मस्त मस्त है। देख लिए कितना मस्त साउंड इफेक्ट है। अगर आप लोग कॉमेडी वीडियो लगाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको फुल वॉच करना पड़ेगा, नहीं तो फिर आपको डाउनलोड कहाँ से करना है, या तो फिर डाउनलोड कर लेंगे उल्टा पुल्टा, फिर आपको कॉपीराइट आ जाएगा। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखिए, आपको बताएंगे कि कहाँ से डाउनलोड करेंगे साउंड इफेक्ट, वो भी कॉमेडी में लगाने के लिए, ब्लॉग में लगाने के लिए, कहीं भी लगाइए, आपका कॉपीराइट नहीं आएगा, ना ही कोई प्रॉब्लम आएगा। तो इस वीडियो को सही क्लिक है, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लाइक कर देना है इस वीडियो में और कमेंट कर देना है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट कर दीजिएगा। अगर आप लोगों को साउंड इफेक्ट चाहिए तो आप YouTube से भी डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे? YouTube पे जाना है आपको, YouTube पे जाकर सर्च करना है फनी साउंड। YouTube पे जाकर सर्च करना है फनी साउंड, और यहाँ पे बहुत सारा आ जाएगा आपको फनी साउंड। यहाँ से डाउनलोड करके अपने वीडियो लगा सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग से क्या होता है कि YouTube से डाउनलोड नहीं होता है। अगर आप लोग से डाउनलोड नहीं होता है YouTube से कोई भी फनी साउंड, तो हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, ठीक है। इंडियन बॉय डांस 27 है, वहाँ पर आपको बताएंगे कि कैसे डाउनलोड किया जाता है YouTube से वीडियो, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ बताएंगे तो फिर हमको स्ट्राइक या कॉपीराइट मिल जाएगा। और उसके बाद अगर आपको अभी नहीं मिलता है कि यहाँ पे देखिए हमारे पास एक कैपकट है एप्लीकेशन, जो कि वीडियो एडिटिंग है। इसमें में आपको बहुत सारा साउंड इफेक्ट मिलता है, ठीक है। कॉमेडी के लिए, ब्लॉग के लिए आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। आप मेन चैनल पर कोई भी, अगर आपका ऐसे भी टेक रेडी है उसमें भी आप इफेक्ट लगा सकते हैं, बहुत मस्त मस्त। तो यहाँ से आप साउंड भी ले सकते हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं कैसे आपको कैपकट से साउंड लेना है। आपको साउंड इफेक्ट लेने के लिए कैपकट ओपन करना है। यहाँ पे कैपकट ओपन करेंगे, यहाँ पे कैपकट ओपन हो गया। यहाँ पे आपको चल जाना है वीडियो सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे हमने एक वीडियो सेलेक्ट कर लेते हैं जो भी, ठीक है। आपको जो भी वीडियो में लगाना है यहाँ पर वीडियो ले लेना है आपको। यहाँ पे कैपकट में लेने के बाद यहाँ पे आपको ऐसे वीडियो आपका आ जाएगा, जो भी साउंड अगर यहाँ पे एडिट किए होंगे। तो यहाँ पे देखिए मान लीजिए वीडियो आ गया, यहाँ पे आपको म्यूजिक पे जाना है। यहाँ पे देखिए म्यूजिक होगा, म्यूजिक पे जाना है और म्यूजिक यहाँ पे साउंड इफेक्ट्स दिया है, साउंड इफेक्ट्स पे जाना है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए बहुत मस्त मस्त साउंड है। यहाँ पे देखिए, सुन लिए, यहाँ पे देखिए सब ट्रेंडिंग टॉपिक है, सब ट्रेंडिंग टॉपिक। यहाँ पे देखिए, फिर देखिए यहाँ पे देखिए बहुत मस्त मस्त साउंड इफेक्ट है, बहुत मस्त मस्त, ठीक है। यहाँ पर सब यहाँ पर देखिए सब साउंड इफेक्ट बहुत आप कॉमेडी में लगा सकते हैं, आपने जो भी वीडियो बनाते हैं उसमें भी लगा सकते हैं, कोई भी वीडियो लगा सकते हैं। यहाँ पर सुनते रहिए आप लोग, कितना मस्त मस्त आप लोग इफेक्ट हम दिखा रहे हैं। यहाँ से आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पे यूज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर प्लस के यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा, यहाँ पर लग जाएगा। आप यहाँ पर वीडियो चलाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों, अगर आप लोग स्मूथ आप यूज कर सकते हैं अपने कॉमेडी वीडियो में, चाहे कोई भी हो आप यूज कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।